यार ये लड़के लोग भी ना क्या छींकते हैं। और सोचने वाली बात तो ये है, हमें छींक आती ही क्यों है। चलो मैं बताता हूँ। छींक आना कोई बीमारी नहीं है, बल्कि हमारी नाक की सफाई करने का तरीका है। जब हमारी नाक में धूल मिट्टी या छोटे कण चले जाते हैं तो हमारे दिमाग सिग्नल भेजता है, भैया जो भी है इसे बाहर फेंको। उसी समय हमारी नाक और मुंह से हवा बहुत तेजी से बाहर निकलती है। शौकीन बात, एक छींक की स्पीड करीब 160 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच सकती है। और सबसे मजेदार बात, छींकते समय आपका दिल एक पल के लिए रुक सा जाता है, लेकिन ये बिल्कुल नॉर्मल है। यानी छींक आना असल में बॉडी का नेचुरल तरीका है खुद को साफ करने का।